मिनी कूलिंग फैन देखो मैनुअल बही रखी डाटा केबल डाटा केबल यहाँ बर्तमान गेज दबा हमारा फैन ह्यूमिडिटी फायर एटा गोटे बढ़िया जिनस यूएसबी कोड भी आप चल पारे देखो टाइप सी यूएसबी कोड लगी एपटे देखो मोबाइल चार्जर रे देखो मोबाइल चार्जर रे आपन एटा को गाड़ी बैटरी भी चाहिए भी आप चल पारे आपन कार नहीं पारे कौन असुविधा नहीं आटा हूँ नहीं मोर 1000 टंका आमाजन मगई बहुत भल जिनस आपड़ चाहिए भी मगे पारे आ भितर मु 600 ml पानी देछि आ किछि बरफ मिसई देखो तो फैन जदि न चले कि आपन खाली पानी स्प्रे करेंगे देखो केमी पानी स्प्रे हो देखो बहुत ठंडा लगुच पूरा एसी भाया काम कर फैन देवे रेगुलेटर 1 2 3 ए पानी रे भी स्प्रे अच्छी 1 देखो केते स्पीड चलची 2 3 देखो केते सुंदर लगुच ये लाइट भी देछि देखो 7टा कलर देछि 1 2 3 4 5 6 7 आपन जो लाइटा को चाहते रखिपारे आईटा देछि टाइम देछि ये घंटे 2 घंटा 3 घंटा देखो लाइट आप जिते मजा चाहिए बंद कर पारे देखो बंद हो गला देखो मिनी कूलर ये जिनस देखो आम फैनटा बंद करदे फैनटा आम बंद करदे केमी धुआं चलছে ये खाली धुआटा हो माने कुहुड़ी टाइप जो मोर शीत दिन जो कुहुड़ी टाइप पड़े सेमती कुहुड़ी टाइप धुआटा उड़ी